बिस्मिल वरि व यूट्यूब चैनल पर आपको शामदेद कहते हैं नौरानीयदा कोर्स चल रहा था आज का हमारा सबक है तख्ती नंबर ग्यारह मशक सुकून अब तक हमने दस तख्तियाँ पढ़ ली है और ये जो दस तख्तियाँ हैं इन दस तख्तियों में हमने बच्चे की हर किस्म की कमजोरी दूर करनी है उमूा बच्चों के अंदर तीन किस्म की कमजोरियां होती है पहले नंबर पर यह कमज़ोरी होती है कि बच्चा जो है उसके तलफ नहीं ठीक हो रहे। दूसरी गलती ये होती है कि बच्चा रवानी पढ़ सकता रवानी में उसको ज़रा मुश्किल पेश आती है और तीसरी बड़ी गलती ये होती है कि बच्चा जो है वो हल करीमत यानि कलिमात को वो हल नहीं कर सकता तो अब तक हमने ये जो दस तख्तियाँ पढ़ ली हैं इन दस तख्तियों में कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि यह तीन किस्म की कमज़ोरिया बच्चे की दूर होनी चाहिए कि ये तीन किस्म की कमज़ोरी बच्चे में दूर हो जाए और किसी किस्म की कमी और कमज़ोरी ना रहे क्योंकि आगे जो इसके बाद तख्तियाँ आने वाली है उसमें हम यानी यूं समझे कि इजाफ़ी चीज़ें पढ़ेंगे क्योंकि नौरानी कायदे का मकसद तो यही है कि ठीक हो रवा पढ़ना बच्चे को आ जाए कलिमात को हल करना आ जाए यही नौरानीयदे का मकसद है और ये मकसद दस तख्तियों में तकरीबन पूरा हो जाता है इससे आगे की जो तख्तियाँ है वो है कि इजाफ़ी चीज़ें हैं उनमें से एक चीज़ इजाफी वो मत वो गुन्ना और अफ् है कि बच्चे को गुन्ना भी समझाया जाए और अफफा भी समझाया जाए जा। यानी याद करवाना ज़रूरी नहीं है सिर्फ आप समझा दें उनको कि गुन्ने में आवाज़ मुकम्मल नाक में जाती है और के अंदर आवाज़ नाक में छुप जाती है और या इस अंदाज़ से भी समझा सकते हैं कि गुन्ना जब हम पढ़ते हैं गुन्ना अदा करते हैं तो गुन्ना अदा करते वक्त हमारे होंठ बंद हो जाते हैं बंद रहते हैं और अफा करते वक्त होंठ जरा खुले रहते हैं बस इतना ही जो है वो बच्चे को समझा दिया जाए जैसे अंता ये अख्वा है और अगर हम पढ़ेंगे अंत ये गुन्ना है और गुन्ना सिर्फ मी मुशदत नून मुश्दत और जो एदगाम है वहाँ पर गुन्ने वाला एदगाम माल गुन्ना उसमें यह गुन्ना होता है उसके अलावा बाकी जो है वो अख्वा है तकरीबन और कवायद का पढ़ाना भी ज़रूरी नहीं है क्योंकि वो इजाफी चीज़ है अगर आप पढ़ाते हैं तो बड़ी अच्छी बात है यहाँ से आप पढ़ाना शुरू कर दीजिए लेकिन वो भी सिर्फ आप याद करवाने की हद हाँ तक कि बच्चे को याद हो जाए और बच्चा समझ सके कि ये गाँह है ये ख्वा है और ये जो है वो इकलाब है तो इतना जो है बच्चों को समझा दिया जाए लेकिन दूसरी जो चीज़ है, है जिस पर हमने मेहनत करनी है और वो चीज़ है मद मद की कुछ किस्में तो तख्ती नंबर आठ में आ चुकी है यानी मद मद मतसिल और मद आरज और मद आरज आज की इस तख्ती के अंदर मद मनफसिल उसकी एक मिसाल मौजूद है वो बच्चे को समझा दिया जाए फी आ ये जो है मद मनफसल की मिसाल है और बच्चे को आसानी के लिए आप यूँ समझा सकते हैं कि हमजा अगर हरूफ मदा के बाद असली शकल में आए तो वहाँ मद मनत है बड़ी मद है और अगर हमज़ा जो है वह अलिफ की शक्ल में आए तो वह मद मनफसल है आसानी के लिए बाकी तफसील में ज़्यादा पहला कलमा दूसरा कलमे में आए उसी कलमे में आए ये फिर बड़ी बात है ये जो है ना बड़े बच्चों को समझाने के लिए छोटे बच्चों को आप इतना समझाए कि हमजा असली शक्ल में है तो मद मतसिल है और हमजा अगर अलिफ की शक्ल में है तो मद मत इसी तरह इस तख्ती के अंदर मद लाजिम कलीम मुखफ उसकी मिसाल भी मौजूद है वो भी बच्चे को समझा दिया जाए जैसे आ, आ और इसी तरह इस तख्ती के अंदर एक और चीज़ भी आपने समझानी है और वो चीज़ है जहाँ दो तो साकिन जमा हो जाए क्योंकि यह तख्ती सुकून वाली तख्ती है यहाँ पर दो सान जमा हो जाए तो उसको कैसे पढ़ा जाएगा यहाँ पर गलती ये रह जाती है कि जहाँ दो तो साकिन जमा हो जाते हैं तो वहाँ पर बच्चे जो है एक को मतहर कर लेते हैं जैसे लई रतल्क़द्रई रतल्क़द्र अब यहाँ पर आके वो पढ़ते लई रतल़दर तो नई रतल़द्र ये गलत है बल्कि दो साकिन है तो दोनों साकिनों को पढ़ना है पहला सान तो आसानी से पढ़ा जाता है दूसरा जो साकिन है उसको थोड़ा सा वाजे करना जैसे लई लतर और फिर इस तख्ती में इस चीज़ पर मेहनत ज़रूरी है क्योंकि पहली लाइन आप देखें बद बशः ये जितने भी जितने भी अल्फाज हैं इन तमाम अल्फाज में वक्फ़ की सूरत में दो सािन जमा हो रहे हैं तो वह जो बच्चे इस किस्म की गलती करते हैं लई कदर कमादरा कमा लई मिन अल्फ शहर सलामी हद फजर तो ये इस ये जितनी भी गलतियाँ हैं ये कहाँ से पैदा होती है ये जब हम इस तख्ती पर मेहनत नहीं करते तो यहाँ से इस किस्म की गलतियाँ पैदा होती है तो ये चीज़ ज़रूरी है कि इस तख्ती के अंदर हम मेहनत करें तो इस चीज़ पर मेहनत करें कि जहाँ दो साकिन जमा हो जाए उन दो साकििनों को अच्छी तरह वाजी करना वो ज़रूरी है किसी और एक चीज़ और कि अक्सर बच्चे जो है वो जो कमज़ोर रह जाते हैं उनका हमने क्या करना उनका करना हमने ये है कि हमारे पास दो तरीके हैं कि बच्चा रवा नहीं पढ़ सकता तो उसके और बच्चा कलिमात को हल नहीं कर सकता तो उसके लिए हमारे पास तरीका एक ये है कि हम जैसे पहले पढ़ाते थे ना पहले हिजे करवाते थे बाद में रवा पढ़वाते थे अब हम इस तरह करें कि पहले रवा पढ़ाएं जितना बच्चे का सबक है तीन लफ्ज चार लफ्ज वो पहले रवा उनसे सुने बाद में फिर उसके बाद हिजे सुने इससे बच्चे के अंदर जो है वो उसकी इस कुछ बढ़ेगी और अगर इस तरीके से हम नहीं कर सकते तो दूसरा तरीका हमारे पास ये है कि पहले हिजे करवाएं और हिजे करवाने के बाद जब हम रवाज सुने बच्चे से तो रवाज तीन से चार मरतबा तीन से चार पाँच मरतबा हम उनसे सुने वो सबक सिर्फ एक दफ़ा हिजे करने की इजाज़त हो कि जब आप बच्चे से सबक सुने एक दफ़ा हिजे की इजाज़त हो और बाद में दूसरे तीसरे नंबर पर जब आप सुने तो उस वक्त फिर आप बच्चे को पाबंद बनाए कि अब हिजे नहीं करने अब आपने रवाज पढ़ना है तो इस तरीके से उम्मीद है कि वो जो आ, रवा की गलतियाँ हैं वो भी कुछ दुरुस्त हो जाए। अच्छा हमारे पास एक सवाल आया है वो ये कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो तीन लाइन चार लाइन हद तक के सफ़ा या कभी कभी पूरी तख्ती वो सुना देते हैं तो उनसे इस तरह सुनना चाहिए या नहीं तो इस बात का जवाब ये कि उनसे सुनना चाहिए कि जिन बच्चों की इसत ज़्यादा है तो उनके इसत के मुताबिक उनको सबक भी दिया जाए उतना ही उनसे सुना जाए अगर उनके इसत को हम जो है वो उनकी एक की हौसला शिक्नी करेंगे और नहीं सुनेंगे तो उनकी इस कम होगी तो इसलिए अगर किसी बच्चे की दो लफ्ज़ सुनाने की आप दो लफ्ज़ ही सुने किसी की इस्तेदा एक लाइन है आप एक लाइन सुने अगर किसी की इस्तेदा है कि वो पूरी तख्ती आपको सुनाता है आप सही तरीके से समझाते समझाने के बाद वो पूरी तख्ती आपको सुनाता है तो आप उनसे वो सारी बेशक सुन लें सारी अगर आप नहीं सुन सकते तो आदि उनसे सुने और हौसला अफजाई ज़रूर करें ताकि उनकी इस्तान आगे मजीद बढ़ सके और इसके अलावा आपके भी कोई अगर सवाल हो तो आप वो सवाल हमसे कर सकते हैं